ये हटवा दिया हेलो मैंने पता क्या सोचा हफ्ते भर में जितने जानवर है ना उतने किलो सिर्फ दलिया जो खराब कर रहा है एक जानवर को 1 किलो को धो तो खाओ तो बाहर छोड़ भैंस सजा अंदर कल बाटली कल भरी आज जो सामान है ना टमाटो नहीं है साथ चलो फिर आया चला जा देख ले गन मिल जाए गन तो दे देंगे यार डायरेक्ट दे देंगे चलो।